सर्दी, खांसी व ज़ुकाम व गले में दर्द या ख़ारिश रहने पर एक बार ही लेने से हो जाएगी हमेशा के लिए दूर। जैसा कि अब सर्दियां शुरू होने वाली हैं, तो ऐसे में मौसम बदलाव तो सभी को अच्छा लगता है, बट सर्दी, खांसी, ज़ुकाम से काफ़ी सारे लोग ग्रसित हो जाते हैं। तो अगर आपको खांसी है, सर्दी है और आप काफ़ी दवाइयों के बाद भी उससे रिकवर नहीं कर पा रहे हैं, तो आज का नुस्खा आपके लिए है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले इंग्रेडिएंट हमारे यहाँ पे जीरा, जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने 1 चम्मच यहाँ पे जीरा ले लिया हुआ है, और ये वही जीरा है जिसे हम खाने में भी यूज़ करते हैं, बहुत ही बेनिफिशियल है। सेकेंड इंग्रेडिएंट है हमारी तुलसी, जिसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने 10-12 तुलसी के पत्तों को लेके, बहुत ही फ्रेश लीव्स हैं और इनको धो लिया है, वॉश कर लिया है, और ये 10-12 तुलसी के पत्ते हैं हमारे। और इस तरीके से अब हमारी तीसरी इंग्रेडिएंट है अदरक, यानी कि जिंजर, और यहाँ पे मैंने 1 इंच अदरक के टुकड़े को इस तरीके से चॉप कर लिया है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। इस तरीके की शेप में मैंने इसको चॉप कर लिया है, और यही तीनों इंग्रेडिएंट्स की हमें यहाँ पे नीड होगी इस काढ़े को बनाने में। और इन सब के बेनिफिट्स और क्या है इसकी प्रॉपर्टीज़ जो कफ में बेनिफिशियल है, आपको सर्दी जुकाम से राहत दिलाने में काम करेंगे, कैसे वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो चलिए फटाफट से शुरू कर देते हैं। यहाँ पे मैंने 2 कप पानी ले लिए है। जैसा कि हमें 1 कप काढ़ा तैयार करना है, तो हम यहाँ पे 2 कप पानी लेंगे, डबल अमाउंट लेंगे, क्योंकि हमें इस काढ़े को खूब उबालना है, खूब अच्छे से उबालना है। और हमारा 2 कप पानी जल के 1 कप हो जाएगा। तो मैंने इसे गैस पे चढ़ा दिया है। आप देख सकते हैं इसमें थोड़ा थोड़ा उबाल आना शुरू हो गया है। तो सबसे पहले मैं इसमें जीरा ऐड करूँगी, और जीरे को मैंने इसमें डाल दिया है। 1 चम्मच जीरा है ये, और जीरे को हम खूब अच्छे से 2 से 3 मिनट तक खूब उबाल लेंगे, सिर्फ जीरे को। आप देख सकते हैं जीरे का कलर आना शुरू हो गया है पानी में। और जीरा ना सिर्फ आपकी खांसी में बेनिफिशियल है, बल्कि आपके पेट संबंधी कई समस्याओं, खास करके गैस की समस्या में आपको बहुत राहत दिलाता है, और आपके वेट लॉस में भी हेल्पफुल है। जीरे में विटामिन और एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो बैक्टीरिया को ख़त्म करता है। तो आप जीरा वाटर भी इसे कह सकते हैं। अब इसे हम अच्छे से 2 से 3 मिनट तक खूब उबाल लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा पानी बहुत उबल रहा है। अब इसमें हम ऐड करेंगे हमारी सेकेंड इंग्रेडिएंट, जो कि है अदरक। तो इसमें हम 1 इंच अदरक फाइनली चॉप करके अच्छे से कट करके इसमें ऐड कर देंगे, और अदरक को अब हम 1 मिनट तक उबाल लेंगे। अदरक खांसी व अस्थमा के में बहुत ज़्यादा लाभप्रद है। अदरक से आपकी अस्थमा वाली जो खांसी होती है वो भी क्योर हो जाती है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारे थर्ड इंग्रेडिएंट, जो कि है तुलसी के पत्ते। यहाँ पे मैंने 10-12 तुलसी के पत्तों को ले लिया है, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था। तो इसमें मैंने ऐड कर दिए। अब इसे हमें खूब उबालना है, खूब अच्छे से उबालना है, और तब तक उबालना है जब तक कि हमारा पानी 2 कप से 1 कप ना हो जाए। तो साथ ही मैं कुछ प्रॉपर्टीज़ शेयर करूँ तो, क्योंकि अदरक में एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, यह शरीर को गर्म रखती है। सर्दी, खांसी, गले में खराश, फ्लू और सीजन की कई बीमारियों से अदरक हमें बचाता है। वहीं अगर हम तुलसी की बात करें, तो तुलसी में ना सिर्फ एंटीसेप्टिक और एनाल्जेसिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं, बल्कि इसमें कुछ ऐसे भी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, गुण होते हैं जो सर्दी, खांसी को दूर कर के आपको एक स्वस्थ निरोगी काया प्रदान करने में सहायक है। आप तुलसी वाली चाय को अपने रेगुलर रूटीन में भी सेव कर सकते हैं। आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट महसूस होगा। तुलसी का पौधा बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, और एक तुलसी का पौधा तो हर किसी के पास होना ही चाहिए। तो काफ़ी अच्छे से हमारा काढ़ा उबल रहा है, और उबलते उबलते ये 2 कप से 1 कप हो चुका है, आधा वाटर लॉस हो चुका है हमारा। तो अब हम कर देंगे गैस को बंद, और बंद करके मैं बस इसको छान लेना है खूब अच्छे से उबाल के। ऐसे तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप इस रेसिपी को एज इट इज़ काढ़ा ही पिए, बट काढ़ा बहुत बार काफ़ी ज़्यादा कड़वा लगता है, बहुत लोगों को पीना मुश्किल होता है। तो आप इसमें थोड़ी सी शहद भी ऐड करके पी सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने छान लिया है। आप देख सकते हैं हमारा काढ़े का रंग कितना ज़्यादा अच्छा है, और ये बहुत ही अच्छा काढ़ा है। आपको एक बार में ही बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। आप इसे खाली पेट पीना पसंद भी करें, और खाली पेट पीने से ये ज़्यादा बेनिफिशियल होगा आपके लिए। नहीं तो आप इसे सुबह और शाम 2 बार लीजिए, और इसे ठंडा करके नहीं, इससे जैसे आप चाय पीते हैं थोड़ा हल्का गरम गरम सा ही
घूंट करके पीजिए, आपकी सर्दी खांसी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। और ये बहुत ही अच्छा एक घरेलू नुस्खा है, इसको मैंने खुद भी आजमाया हुआ है और ये सच में बहुत अच्छा रिज़ल्ट देगा आपको। आप अगर दवाइयाँ खाने से बचना चाहते हैं या फिर आप घरेलू नुस्खों में विश्वास करते हैं, उन पे आपको ट्रस्ट है, तो ये एक बहुत ही अच्छी काढ़ा यहाँ पे मैंने आपके साथ शेयर की है। आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी। अगर लगी है तो प्लीज़ आप इसको एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा, ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। और अब मैं मिलती हूँ आपसे मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। थैंक्स अ लॉट।